हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू गोहैश गुलबर्गा। हम आपके लिए कमलापुर से एक न्यूज लेकर आ रहे हैं जो कि कमलापुर से जेवनगी जोड़ने वाला जो ब्रिज था वो पानी के तेज बहाव की वजह से टूट चुका है। यानी कि पिछले 1 साल से 2 साल के बीच में ये ब्रिज को बनाने का कंस्ट्रक्शन चल रहा था, मगर ये वर्क इनकम्प्लीट होने की वजह से और ये ब्रिज कच्चा रहने की वजह से ये ब्रिज पानी के बहाव को नहीं सहा, ये ब्रिज टूट चुका है। जहाँ पर आसपास के कस्बे जो ये रोड से गाँव को जोड़ने वाली जो रोड थी ये अब दुर्घटनाग्रस्त हो चुकी है। यानी कि लोगों को आने जाने के लिए काफी दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है। तो लोग अपनी नाराजगी जता रहे हैं प्रशासन पर और उनसे मांग कर रहे हैं कि ये ब्रिज जल्द से जल्द बना दिया जाए, वरना आने वाले दिनों में ये ऐसा ही होते रहेगा और हमारे कनेक्टिंग जो चीजें हैं यानी कि यहाँ से वहाँ जो ट्रांसपोर्ट है ये सारी चीजों पर हमें असर गिरेगा। आइए देखते हैं गोहैश की ये रिपोर्ट। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Imran Silk House, Bharat Chicken Center, Arjay Group of Institutions, Ideal Vitchi. This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Imran Silk House, Bharat Chicken Center, Arjay Group of Institutions, Ideal Vitchi.